और 20 डेज़ में क्या क्या चेंजेस ला रहा हूँ मेरे फार्म में, ताकि मेरे चूजे की ग्रोथ बना रहे, तो उसी के बारे में पूरा डिटेल्स बताऊँगा। तो ये वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि 20 डेज़ के बाद वेट ज़्यादा गेन करती है, तो उस टाइम जैसे कि सप्लीमेंट कुछ ना कुछ देना होता है, नहीं तो फिर बहुत सारे चूजे छोटा रह जाती है। तो उसके लिए हम लोग आज कौन सा यूज कर रहे हैं, देख पा रहे हो, पोल्ट्री फीड सप्लीमेंट। तो ये 1 ग्राम 1 लीटर पानी में यूज किया जाता है। तो ये ज़रूर यूज करें आप भी, जैसे कि सप्लीमेंट को कुछ भी यूज करना चाहते हैं तो ये सुगुना का बहुत अच्छा है और कम प्राइस में मिलता है। तो इतना ही पानी यूज करें ताकि 12 घंटे के अंदर पूरा पानी ख़त्म हो जाए, नहीं तो मेडिसिन का कुछ असर नहीं रहता। दोस्तों मैं तीनों प्रोसेस बताता हूँ, नेचुरल प्रोसेस कैसे करें और मेडिसिन का यूज करें कैसे, और मेडिसिन और नेचुरल प्रोसेस मिक्स करके भी आप कैसे कर सकते हैं वो भी मैं बताता हूँ। तो आज मेरे फार्म का है 20 डेज, तो 20 डेज, 21 और 22, ये थ्री डेज हम यही सप्लीमेंट यूज करना चाहते हैं और करने वाले हैं, ताकि जो ग्रोथ है वो सही से बना रहे और वेट भी गेन करे। इससे क्या होता है, जल्दी होते हैं। और हमने दिखा दे रहा हूँ, देख पा रहे हो चिक्स का कितना बेहतरीन वेट हो रहा है। तो अभी हम यही यूज करने वाले हैं। ठीक है, कैसे मिक्स करना होता है वो भी हम बता देते हैं। तो हमारे फार्म में 2000 चिक्स है, तो हमने 30 लीटर पानी लिया और उसे पूरा घोल लेंगे ये सप्लीमेंट। तो ये सप्लीमेंट बहुत रही है, साथ में फीड सप्लीमेंट जो चीज़ें ज़्यादा फीड इंटेक नहीं करते हैं तो ये ज़रूर यूज करें। इसमें क्या होता है, खाने का जो क्षमता है मुर्गों का वो ज़्यादा हो जाता है। तो ये पोल्ट्री फार्म में बहुत, साथ में देसी में भी काम करते हैं, मेडिसिन का भी यूज करते हैं, तो ये ज़रूर करें, इससे काम भी करता है। देख पा रहे हो चूजे जैसे पानी दे रेडी हो रहा है तो चारों तरफ से भाग के आ गए। तो चिक्स का वेट बहुत अच्छा हो रहा है इस बार, लगभग 350 एवरेज वेट है अभी मेरे फार्म में। 20 डेज है आज। तो चिक्स भाग दौड़ कर रहा है पानी पीने के लिए। और हाँ दोस्तों, पानी जरूर ज़्यादा पिलाइए ताकि बीमारियां ना आए। पानी ज़्यादा पी, और लीटर का मैनेजमेंट जरूर करें। लीटर गीला होता है तो मोटालिटी बढ़ जाता है। मेरे फार्म में भी ज़्यादा मोटालिटी हो रही थी, लेकिन अभी कम गया है, पूरा घट गया है, क्योंकि लीटर का मैनेजमेंट कर दिया। और ज़्यादा हम लीटर ऐड करने वाले हैं ताकि बिल्कुल बीमारियां ना आए और मोटालिटी अभी इसके बाद ना हो। छोटा रहता है तो मोटालिटी होता है तो कुछ दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि खाना भी बचता है। फीड का प्राइस बहुत है तो उसमें तो आपको फिर पैसा कम होगा। तो अभी ये हम मिक्स करके देने वाले हैं पूरा। और हाँ दोस्तों, आप फार्मिंग करना चाहते हैं या फार्म स्टार्ट कर रहे हैं, या कुछ बीमारी आ रहा है आपका फार्म में, तो हमें कमेंट करें, उसके लिए ज़रूर अच्छे वीडियो लाएंगे। और कैसे मैनेजमेंट करना है और बीमारी का देखभाल कैसे करना है वो भी हम ज़रूर बताएंगे। ठीक है, यहीं पे वीडियो ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में और एक अच्छे नए वीडियो लेके। तो अभी हम ये ड्रिंकर में पूरा सेट कर देंगे और ये पिला देंगे। उसके बाद और पानी हम देंगे, नॉर्मल पानी। ये मेरी